Welcome back, children. So here we begin with the chapter The Ailing Planet, The Green Movement's Role by Naini Palkhiwala, the details of whom I had already floated to you in the prologue video. So let us see what is this article about. The following article was written by Naini Palkhiwala and published in the Indian Express on 24th November 1994. That's how old the article is, children. Okay, the issues that he raised, who is he? The author, Naini Palkhiwala. The issues that he raised regarding the declining health of the earth continue to have relevance. So though the article was published in the year 1994, but still the issues that were raised in this article hold a lot of relevance, a lot of importance even today. That's how important it is. Okay, so now let us begin with the detailed explanation. One cannot recall any movement in world history which has gripped the imagination of the entire human race so completely and so rapidly as the Green Movement, which started nearly 25 years ago. Now see, it was, Naini Palkhiwala says that till now in world history, there has been no movement in the world which gripped, which controlled, which caught the entire human race completely and so quickly, so rapidly as the Green Movement. That means अब तक Green Movement के अलावा कोई ऐसा movement नहीं हुआ है जिसने पूरी human race को इस तरीके से grip करा हो. Now, when the article was published in 94, तब the author wrote 25 years ago because Green Movement was started in 1972. So from 1972 to 94 apparently 25 years. But agar aaj hum isko relate karein, so 1972 to 2020 that comes to 48 years. So 48 years ago in the year 1972, the world's first nationwide party was founded in New Zealand. Okay, and that's how the Green Movement came into picture. Since then, the movement has not looked back. So in 1972 in New Zealand, the Green Movement was established. The Green Movement Party was founded. And as the name suggests, Green Movement. So matlab, it is all about environment, nature, climate and Mother Earth basically. Okay, children? Further, the author says, we have shifted. Now, author says ki jab se ye green movement shuru hua hai, we have shifted, we have changed. Okay. One hopes. And then he says, one hopes. Ke aisi ummeed rakhi ja sakti hai ki humne jo apna mindset hai, jo apna thought process hai, usko bilkul change kar diya. Aur kaisa change kar diya? Irrevocably. Something that cannot be reversed again. And what has that change or what has that shift been? Please, this is important, pay attention. We have shifted our thoughts, our view from the mechanist view to a holistic and ecological view of the world. A very important line. Mechanist view to a holistic and ecological view. So, what is a mechanist view? A mechanist view would be wherein you just keep, you know, utilizing or, you know, what do you call, exploiting the resources of nature without thinking about the health of the planet. Just like a machine. A machine can't think. A machine can't understand. Aap ek machine mein jo bhi feed kar denge, machine usi hisab se chalegi. To Green Movement se pehle kya ho raha tha? People were treating planet Earth in a very very mechanist way. Hum sirf earth se, mother nature se, sirf cheezon ko liye ja rahe the. We were just exploiting resources. We were not thinking about the overall health of the planet. Hum nahi soch rahe the ki natural resources ko agar inhi tarike se consume karte rahenge to wo ek din khatam ho jayengi. Hum nahi soch rahe the ki if we keep on increasing the population of the world, if we keep on deforesting, then one day everything is going to finish.
सो दिस वॉज द मैकेनिस्ट व्यू. ये मैकेनिस्ट व्यू कब था? ग्रीन मूवमेंट से पहले. बट जब ग्रीन मूवमेंट आया और ग्रीन मूवमेंट अपने साथ क्वेश्चंस लेकर के आया, एक थॉट लेकर के आया कि यू कैन नॉट डू दिस. व्हाई? बिकॉज इफ यू कीप ऑन टेकिंग थिंग्स फ्रॉम द प्लैनेट इन अ मैकेनिस्ट व्यू, दैट इज व्हाट हैज लेड टू द प्लैनेट टू बिकम एन एलियन प्लैनेट, टू बिकम अ पेशेंट. तो ग्रीन मूवमेंट के बाद व्हाट डिड वी डू? वी शिफ्टेड. We shifted our way of living from a mechanist view to a holistic. Holistic मतलब complete and ecological view of the world. Green movement के आने के बाद we humans realized के नहीं, हम ऐसा नहीं कर सकते. We cannot be so selfish. We cannot just keep on exploiting the resources given to us by nature. We also have to replenish them. We also have to, you know, think about the health of the planet. So, ye shift tha. This was the change from a mechanist view to a holistic and ecological view. This was the shift and it was a very, very important shift. Aur ye shift kab hua? Green movement ke baad se hi hua. When people realized ki it cannot just be we taking things. It has to be also taking and thereafter even returning. अगर आप सिर्फ you know consume करते रहेंगे and you will not think about the health of the planet, then everything is going to turn bad. So this is the meaning of holistic and ecological view. Ecological view क्या हुआ? When you think about the ecology, when you think about the planet, when you think about nature, animals, everything altogether. Right? It is a shift in human perceptions. और आगे नैनीपाल के बारे में लिखते हैं कि ये जो shift है, ये जो change है, ये human perceptions में है, human belief में है, vision में है. And it is very, very revolutionary. It was very revolutionary because 1972 तक people were just consuming everything. They were not thinking of returning things back to the planet. और वो कहता है, उसको compare करता है, as revolutionary as introduced by Copernicus. See, Copernicus had come up with the theory, and he had come up not just with the theory but with the proofs in the 16th century that the earth and other planets revolved around the sun. तो ये जो discovery थी, ये जो theory थी, ये बहुत ज्यादा revolutionary थी, और उतना ही revolutionary था green movement role. And then he says, for the first time in human history, there is a growing worldwide consciousness that the earth itself is a living organism, an enormous being of which we are parts. And Nainipal Kewala writes ki for the first time human history mein aisa ho raha hai ki puri duniya bhar mein log is cheez ko realize kar rahe hain ki earth, the planet earth is a living being. The planet is alive, it has life. और वो बोलता है कि it is an enormous being, huge. The planet is an enormous being of which we are parts. Planet हमसे नहीं है, हम लोग planet से हैं. We are surviving on the planet. So if you keep on damaging the planet, hurting the planet, what will happen? The planet's health is going to decline. The planet will become a patient. And if you do not take care of a patient, what happens? The patient dies. And just think, if this planet, who is a patient at this point of time, if it dies, what will happen to mankind? Ye sochne wali baat hai. Theek? It has its own metabolic needs. नैनी पलके वाला बोलते हैं कि इस प्लैनेट की अपनी मेटाबॉलिक नीड्स हैं. मेटाबॉलिक नीड्स क्या हुई? न्यूट्रिशनल नीड्स एंड वाइटल प्रोसेसेस. इंपॉर्टेंट प्रोसेसेस हैं प्लैनेट के जो हमको भी ध्यान रखना है. फॉर एग्जांपल, हम ह्यूमन बीइंग्स हैं, वी नीड फूड, वाटर, ऑक्सीजन, और इतने सारे प्रोसेसेस हैं हमारे बॉडी में. द हार्ट इज पंपिंग ब्लड. Okay, the intestines are doing their work, the kidney is doing its function, the liver is doing its function. ये क्या है? ये vital organs हैं जो अपना vital काम कर रहे हैं.
उसी तरीके से प्लैनेट भी है, प्लैनेट की भी अपनी न्यूट्रिशनल नीड्स हैं, मेटाबॉलिक नीड्स हैं और अपने प्रोसेसेस हैं विच नीड टू बी रिस्पेक्टेड एंड प्रिजर्व्ड। और ये जो प्रोसेसेस हैं, नैनी बाल्की वाला बोलते हैं दैट दीज प्रोसेसेस दे नीड टू बी रिस्पेक्टेड बाय मैनकाइंड एंड ऑल्सो दे नीड टू बी प्रिजर्व्ड। यू कैन नॉट बिकम बारबेरिक टूवर्ड्स द प्लैनेट एंड जस्ट स्टार्ट रिपिंग इट ऑफ इट्स वाइटल प्रोसेसेस। ओके, द अर्थ्स वाइटल साइंस रिवील अ पेशेंट इन डिक्लाइनिंग हेल्थ। एंड ही सेज कि जब अर्थ के वाइटल साइंस को देखते हैं, जैसे हमारे वाइटल ऑर्गन्स होते हैं बॉडी में, ऐसे ही अर्थ के वाइटल साइंस हैं। तो जब जितने भी यू नो बायोलॉजिस्ट, जूलॉजिस्ट, जूलॉजिस्ट, ये सब लोग अर्थ के वाइटल साइंस का इन्होंने स्टडी करा, तो क्या निकला कि द अर्थ इज यू नो इट्स अ पेशेंट इन डिक्लाइनिंग हेल्थ। We have begun to realize our ethical obligations to be good stewards of the planet. Or then when we realized ke bhai earth ki health to khatre mein hai, it's in danger, tab humne kya realize kara ke hamari obligation banta hai, hamari responsibility banti hai, ethical responsibility, moral duty to be good stewards of the planet. Stewards matlab kya hota hai? To be good, you know, serving agents of the planet. What is a steward? For example, how will you understand? You know, like you have air hostess in a flight. A lady is known as an air hostess. And a man doing the same job is known as a steward, a flight steward. Somebody who is there to assist you, to take care of you. So, our duty is to become good stewards of the planet. और उसी के साथ साथ क्या, प्लीज पुट नंबर वन ओवर हियर, वी हैव टू बिकम गुड स्टूवर्ड्स एंड रिस्पॉन्सिबल ट्रस्टीज। आई हैव हाईलाइटेड द इम्पॉर्टेंट पॉइंट्स, यू नीड टू डू द सेम। रिस्पॉन्सिबल ट्रस्टीज ऑफ द लेगेसी टू फ्यूचर जेनरेशंस। हम ट्रस्टी हैं, हम पार्टनर्स हैं किस चीज के, लेगेसी के। लेगेसी क्या होती है बेटा, जैसे प्रॉपर्टी होती है ना, एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन को जाती है, जैसे हेरिटेज होता है। तो हम लोग, हमारे पास ये लेगेसी, इस प्लैनेट की लेगेसी आज हमारे पास है। अगर आज हम इस प्लैनेट का ख्याल रखेंगे तभी हम अपनी आने वाली फ्यूचर जनरेशन को एक हेल्दी प्लैनेट दे पाएंगे, वरना क्या होगा, दे विल नॉट बी एबल टू हैव अ हेल्दी प्लैनेट। सो We have to be good stewards, number one, and then we are responsible trustees of the legacy to the future generations. We have to think about our future generations. We have to think about our children. What kind of a planet are we going to leave for our children who will be born tomorrow or the generations who are yet to come? So, ye sara realization hua amongst mankind in the people all over the world after the green movement came to light in 1972 aur uske baad se there has been no looking back. Uske baad se aap aaj bhi dekh rahe hain ki every day people have become so aware. Hum apne planet ka dhyan rakhne ki puri puri koshish kar rahe hain. So this was one part. Now we come across a new terminology, that is sustainable development. नैनी पलके वाले लिखते हैं, द कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट वॉज पॉप्युलराइज्ड। अभी तक सस्टेनेबल डेवलपमेंट नहीं चल रहा था, अभी तक क्या चल रहा था, सिर्फ मैकेनिस्ट व्यू चल रहा था। वी वर सो सेल्फिश, हम सिर्फ मशीनरी की तरह प्लैनेट से लिए जा रहे थे, ऑक्सीजन ले रहे हैं, पेड़ ले रहे हैं, नेचुरल रिसोर्सेज ले रहे हैं, मिनरल्स ले रहे हैं, ऑयल ले रहे हैं, कोल ले रहे हैं, बस लिए जा रहे हैं। वी आर नॉट थिंकिंग अबाउट रिप्लेनिशिंग। बट ग्रीन मूवमेंट के बाद क्या हुआ, कॉन्सेप्ट निकल के आया, एक न्यू कॉन्सेप्ट जिसका नाम क्या था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, बड़ा पॉपुलर हुआ। द कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट वॉज पॉपुलराइज्ड इन 1987 बाय द वर्ल्ड कमीशन ऑन एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट। किसने निकाला सस्टेनेबल डेवलपमेंट का कॉन्सेप्ट, वर्ल्ड कमीशन ऑन एनवायरमेंट एंड डेवलपमेंट ने, और उन लोगों ने इसको डिफाइन किया है। आई हैव हाईलाइटेड इट फॉर यू, व्हाट इज सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अगर ये क्वेश्चन आ जाए तो इसका आंसर यहां पे है, डेवलपमेंट दैट मीट्स द नीड्स ऑफ द प्रेजेंट
without compromising the ability of future generation to meet their needs. That is, without stripping the natural world of resources future generations would need. Sustainable development का मतलब ये हुआ कि आप इस तरीके से अपने आप को develop करें कि अपने आने वाली future generations का भी ख्याल रखें. You have to use the natural resources in such a way that you keep in mind that these resources have to be used by the future generations as well. Stripping का मतलब कि बिल्कुल ही सब कुछ ले लिया. No, you cannot do that. So, sustainable development करना पड़ेगा. उसमें क्या होगा, हम अपनी आज की needs को पूरा करेंगे. We will meet the needs of the present. We will fulfill the needs of the present, but we will not compromise, we will not damage the needs of the future generations, which would be fulfilled again from the same planet that we are part of. एक ही planet है, उसी planet से सबको survive करना है, आपको, हमको, आने वाली generations को. तो 1987 में concept आया sustainable development का. राइट, सो 1972 में कॉन्सेप्ट आया ग्रीन मूवमेंट का, और उसके बाद 87 में कॉन्सेप्ट आया ऑफ द सस्टेनेबल डेवलपमेंट के. भाई सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है, राइट चिल्ड्रन. अब आगे देखते हैं. इन द जू एट लुसाका जाम्बिया, बड़ा इंटरेस्टिंग ये एक इंसिडेंट है जो यहां पे लिखा हुआ है, एंड इट इज रियलिटी, वेरी वेरी इंटरेस्टिंग. इन द जू एट लुसाका जाम्बिया देयर इज अ केज वेर द नोटिस रीड्स. जू है एक लुसाका जाम्बिया में, और वहां केज के बाहर एक यू नो एक नोटिस लगा हुआ है. क्या लिखा हुआ है, द वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल. और जब आप उस केज के अंदर देखते हैं तो क्या है, इन साइड द केज देर इज नो एनिमल बट अ मिरर वेर यू सी योर सेल्फ. तो बाहर लिखा हुआ है वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल, और जब आप उस केज में झांकते हैं तो क्या है, एक मिरर लगा है, और उस मिरर में जब आप देखते हैं तो आपको क्या दिखता है, यू सी योर सेल्फ. सो अपेरेंटली इट इज द ट्रूथ दैट वर्ल्ड्स मोस्ट डेंजरस एनिमल इज नोबडी एल्स बट मैन. वी ह्यूमन बीइंग्स, हमसे ज्यादा डेंजरस कोई नहीं है. थैंक्स टू द एफर्ट्स ऑफ अ नंबर ऑफ एजेंसीज इन डिफरेंट कंट्रीज अ न्यू अवेयरनेस हैज नाउ डॉन्ड अपॉन द मोस्ट डेंजरस एनिमल इन द वर्ल्ड. और आज थैंकफुली इतने सारे मूवमेंट्स के बाद, इतने सारे एफर्ट्स के बाद, इतने सारे कैंपेन्स के बाद, जो वर्ल्ड का मोस्ट डेंजरस एनिमल है उसको थोड़ा सा अकल आ गई है, उसने थोड़ा सा रियलाइज करा है. किसकी बात हो रही है यहाँ पे, मैनकाइंड की. हम लोगों ने इस चीज को समझा है कि हम सिर्फ प्लैनेट को ऐसे एक्सप्लॉइट नहीं कर सकते. सो एक नई अवेयरनेस आ गई मैनकाइंड में. Has now dawned upon the most dangerous animal in the world. Who is the most dangerous animal? Man. He has realized, ye man ki baat ho rahi hai, mankind ki. He has realized the wisdom of shifting. Ab usi shift ki baat ho rahi hai jo bhi pehle ho rahi thi. Shifting from a system based on domination to one based on partnership. अब क्या हुआ, मैनकाइंड का सारा परसेप्शन चेंज हो गया. पहले हम क्या कर रहे थे, हम डोमिनेट कर रहे थे. डोमिनेट करना क्या होता है, कंट्रोल करना, रूल करना. हम ऐसे बने हुए थे कि वी आर द किंग्स एंड द प्लैनेट इज द स्लेव. अर्थ हमारा स्लेव है और हम किंग्स हैं, तो हम जो चाहेंगे वो करेंगे प्लैनेट के साथ. दैट वॉज डोमिनेशन, कंट्रोल. बट अब वो चेंज हो गया है, इट हैज शिफ्टेड from domination to based on partnership. You all know what is partnership? दो लोग partnership में आते हैं और उसके बाद उस business में जो भी होता है दोनों लोगों के consent से होता है. That is partnership. तो अब हम लोगों ने क्या करा, we shook hands with the planet. हमने अपने planet से हाथ मिलाया, हमने अपने planet के साथ partnership करी, और हमने अपने प्लैनेट से कहा कि ओके पार्टनर, नाउ वट एवर वी डू, वी विल डू इट इन अ वे विच इज गुड बोथ फॉर यू एंड फॉर मी. और
इस पार्टनरशिप को ही बोलते हैं सस्टेनेबल डेवलपमेंट, जहां आपने प्लैनेट के साथ फ्रेंडशिप करी, प्लैनेट को अपना पार्टनर बनाया, फ्रॉम हैविंग द प्लैनेट एज अ स्लेव टू हैविंग अ प्लैनेट टू हैविंग योर प्लैनेट एज अ फ्रेंड और अ पार्टनर, एंड देन स्टार्टेड द सस्टेनेबल डेवलपमेंट. आई होप इट्स क्लियर चिल्ड्रन. साइंटिस्ट्स हैव कैटलॉग्ड, मतलब उन लोगों ने नोट करा है इसको, अराउंड 1.4 मिलियन लिविंग स्पीशीज विद विच मैनकाइंड शेयर्स द अर्थ. साइंटिस्ट बताते हैं कि तकरीबन 1.4 मिलियन लिविंग स्पीशीज हैं. एंड चिल्ड्रन, दीज नंबर्स मस्ट हैव चेंज्ड नाउ, इट्स 48 इयर्स नाउ. अब कितनी मिलियन लिविंग स्पीशीज हैं आप गूगल करके ढूंढेंगे आज, कि हम कितनी मिलियन लिविंग स्पीशीज के साथ प्लैनेट शेयर करते हैं. एक हम ही नहीं है इस प्लैनेट पे रहने वाले. तो ये तो 94 का रिकॉर्ड है और फैक्ट है. टुडे 2020 में क्या स्टेटस है, यू विल फाइंड आउट. एस्टिमेट्स वेरी वाइडली एज रिगार्ड्स द स्टिल अनकैटलॉग्ड लिविंग स्पीशीज. और कितनी स्पीशीज ऐसी हैं जिनका भी हमें पता ही नहीं है, जो हमने डिस्कवरी नहीं करी है. बायोलॉजिस्ट्स रेकन that about 3 to 100 million other living species still languish unnamed in ignominious darkness. और biologists क्या कहते हैं कि इतनी अभी 200 से 300 million species ऐसी हैं जो living species हैं, जो बहुत ज्यादा weak हैं, जो extinct हो रही हैं, जैसे आप हिंदी में बोलते हैं कि लुप्त हो रही हैं, they are becoming extinct. एंड दे आर अननेम्ड, हम उनके बारे में लिख नहीं पाए, उनको जान नहीं पाए, उनको पढ़ नहीं पाए हैं. ओके, एंड दे आर लैंग्विशिंग, लैंग्विशिंग मतलब बिकमिंग वीक, बिकमिंग एक्सटिंक्ट. कहाँ? इन इग्नोमिनस, इग्नोमिनस मीन्स शेमफुल या डिसग्रेसफुल डार्कनेस. तो इफ यू विल नॉट टेक केयर ऑफ द प्लैनेट एंड इट्स लिविंग स्पीशीज, ऑब्वियसली सब कुछ खत्म हो जाएगा. सी Koalas are becoming extinct. Okay, they are endangered species. ठीक है. Then your pandas are an endangered species. ये तो मैं basic animals की बात कर रही हूँ. एक time था the tigers, the Bengal tigers were becoming a extinct, an endangered species. If you remember, I don't remember the year. तक उस in that year सिर्फ 1500 tigers रह गए थे इंडिया में. ये सब क्या है? दे आर एंडेंजर्ड स्पीशीज. इफ यू विल नॉट टेक केयर ऑफ देम दे विल बिकम एक्सटिंक्ट, खत्म हो जाएंगी. फिर क्या होगा? टाइगर, पांडास, कुआलास, ये सब बुक में रह जाएंगे. आगे आने वाली जनरेशन इनको कैसे देखेंगी? नहीं देख पाएंगी. जैसे हम डायनासोर्स को नहीं देख पाते हैं, सिर्फ उनको मूवीज में देख रहे हैं, बुक्स में देख रहे हैं, ऐसे एक दिन टाइगर्स के साथ होगा, कुआलास के साथ होगा, पांडास के साथ होगा. So this is what we need to understand. One of the early international commissions which dealt inter alia means among other things, with the question of ecology and environment was Brandt Commission. बहुत सारे commissions चल रहे थे और उस वक्त एक बहुत important commission था जिसका नाम था Brandt Commission, which had a distinguished Indian as one of its members. और उसके एक बहुत important member थे, he was an Indian, his name was Mr. L.K. Jha. तो L.K. Jha member थे Brandt Commission के. The first Brandt report, तो जो उस commission ने अपनी पहली report issue करी, उन्होंने उसमें क्या कहा? Raised the question, एक बहुत serious question raise करा, सबके लिए, सोचने के लिए. और क्या था वो question? Are we to leave our successors, successors मतलब future generations, a scorched planet of advancing deserts, impoverished landscapes and ailing environment? हम अपनी आने वाली generations के लिए क्या छोड़ के जा रहे हैं? एक सूखा झुलसता हुआ planet, scorched planet of एडवांसिंग deserts, जहां कोई हरियाली नहीं है, पेड़ पौधे नहीं है, ग्रीनरी नहीं है, क्या है? सिर्फ deserts बढ़ रहे हैं. लैंडस्केप्स कैसे हैं? impoverished, undernourished, जहां पहाड़ों पे हरियाली नहीं है, grasslands नहीं है,
एंड एलिंग एनवायरनमेंट. और उस प्लैनेट का एनवायरनमेंट कैसा है? एलिंग, तकलीफ में, परेशान. दिस इज द क्वेश्चन दैट वॉज रेज्ड बाय द फर्स्ट ब्रांड रिपोर्ट ऑफ द ब्रांड कमीशन कि व्हाट आर वी डूइंग. सो ये सारी रिपोर्ट्स, ये सारे क्वेश्चंस, ये सारी अवेयरनेस ये लोग क्रिएट कर रहे थे इन दैट ईयर. और इसी सारी अवेयरनेस के साथ क्या हो रहा था? मैन हैड स्टार्टेड टू थिंक. मैनकाइंड हैड रियलाइज कि हम गलती पे हैं, हम लोग डोमिनेट नहीं कर सकते हैं, हमें पार्टनरशिप में चलना है, हमको सस्टेनेबल डेवलपमेंट के साथ चलना है, हमें मिलजुल के चलना है विद द प्लैनेट, हमको प्लैनेट के न्यूट्रिशन का ख्याल रखना है. अगर दो नेचुरल रिसोर्सेज को यूज करना है तो उन्हीं दो नेचुरल रिसोर्सेज को रिप्लेनिश भी करना है. दिस इज व्हाट द आइडिया देन केम अप. आगे देखो, मिस्टर लेस्टर आर ब्राउन इन हिज थॉटफुल बुक, एक बुक है द ग्लोबल इकोनॉमिक प्रोस्पेक्ट बाय मिस्टर ब्राउन, उस बुक में एक बड़ा इंपॉर्टेंट चीज हाईलाइट हुए, पॉइंट्स आउट द अर्थ्स प्रिंसिपल बायोलॉजिकल सिस्टम्स, कि अर्थ के कुछ बहुत इंपॉर्टेंट बायोलॉजिकल सिस्टम्स हैं और वो चार हैं एज पर मिस्टर ब्राउन. ओके, एंड यू हैव टू लर्न देम. व्हाट आर दोज प्रिंसिपल्स चिल्ड्रन? फिशरीज, फॉरेस्ट्स, ग्रासलैंड्स एंड क्रॉपलैंड्स. फिशरीज मतलब ऑल द फिशेज इन द वॉटर्स, फॉरेस्ट सारे जंगल जो आप जानते हैं, ग्रासलैंड्स ऑल द लैंड विच इज यूज फॉर ग्रेजिंग, जहां पे हरियाली है, घास है, और चौथा क्या है? चौथा क्या है बेटा? क्रॉप लैंड्स, राइट, एरेबल लैंड, जहां पे आप अपनी क्रॉप्स उगाते हैं. तो ये जो चार हैं, ये अर्थ के चार बायोलॉजिकल प्रिंसिपल सिस्टम्स हैं, प्रिंसिपल बायोलॉजिकल सिस्टम्स ऑफ द प्लैनेट, फिशरीज, फॉरेस्ट्स, ग्रासलैंड्स एंड क्रॉपलैंड्स. अगर इन चार प्रिंसिपल बायोलॉजिकल सिस्टम्स के साथ कहीं भी कुछ गलत होता है तो आपका फाउंडेशन ऑफ द प्लैनेट गड़बड़ा जाता है. आगे मिस्टर ब्राउन लिखते हैं, एंड दे फॉर्म द फाउंडेशन ऑफ द ग्लोबल इकोनॉमिक सिस्टम. पूरे प्लैनेट का इकोनॉमी भी इन्हीं प्रिंसिपल्स पे चलता है. किन पे? फिशरीज, फॉरेस्ट, ग्रासलैंड्स एंड क्रॉपलैंड्स. सो टुडे वी विल डू इट जस्ट टिल हियर. पार्ट टू वी विल स्टार्ट इन द नेक्स्ट सेशन. सो टू रिवाइज, हमने क्या देखा? वी लर्नड अबाउट द ग्रीन मूवमेंट 48 इयर्स पहले, इट स्टार्टेड इन 1972. हमने देखा क्या कि मैन हैज शिफ्टेड हिज परसेप्शन फ्रॉम अ मैकेनिस्ट व्यू टू अ होलिस्टिक एंड इकोलॉजिकल व्यू. वी रियलाइज दैट अर्थ इज एनॉर्मस बीइंग. अर्थ अपने आप में एक लिविंग बीइंग है, उसकी अपनी नीड्स हैं, वाइटल प्रोसेसेस हैं, और ये हमारी ड्यूटी है दैट वी हैव टू बी गुड स्टीवर्ड्स एंड रिस्पॉन्सिबल ट्रस्टीज ऑफ दिस लेगेसी फॉर द फ्यूचर जनरेशंस. वी डिस्कवर्ड द कॉन्सेप्ट, वी अंडरस्टूड द कॉन्सेप्ट ऑफ सस्टेनेबल डेवलपमेंट. हमने ये जाना कि डेफिनेशन में कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, एंड वी रियलाइज्ड कि हम डोमिनेट नहीं कर सकते प्लैनेट को, वी हैव टू बिकम पार्टनर्स. And then we looked into some facts, some figures, which now definitely have changed. कि हम ही नहीं हैं इस planet पे रहने वाले भाई, we are sharing this planet with so many other living species. And then there was this very serious question raised by Mr. L.K. Jha, कि what are we leaving for our successors? Successors मतलब हमारे आने वाली generations, हम उनके लिए क्या छोड़ के जाएंगे? एक scorched planet? जिसमें सिर्फ डेजर्ट्स हैं, हरियाली नहीं है, माउंटेन्स नहीं है, पानी सूख गया है, वाटर टेबल हैज गॉन लो, लैंडस्केप्स हैव फिनिश्ड. जो हम एक सीनरी बनाते हैं ना, बचपन से बनाते आ रहे हैं, कितनी सुंदर सीनरी बनाते हैं हम, माउंटेन्स हैं, पीछे से सूरज उग रहा है, एक नदी बह रही है, नीचे हरियाली है, एक हट है, तो वो सीनरी नहीं रह जाएगी अब इफ यू डू नॉट टेक केयर ऑफ द प्लैनेट. एंड एन एलिंग एनवायरमेंट. एलिंग एनवायरमेंट ही तो हो जाता है बेटा जब यू सॉ
स्मॉग की वजह से द स्कूल्स हैड टू बी शट डाउन, इतना पोल्यूशन हो गया था, इट इज एन एलिंग एनवायरमेंट. सो दीज आर द क्वेश्चंस दैट वर रेज्ड. एंड देन मिस्टर ब्राउन ने हमको बताया कि अर्थ के 4 बायोलॉजिकल प्रिंसिपल्स हैं जिन पे पूरे प्लैनेट का इकोनॉमी भी चलता है. सो दीज आर द थिंग्स दैट वी हैव स्टडीड टूडे इन दिस लवली आर्टिकल बाय द नेम ऑफ एलिंग प्लैनेट. सो टूडे योर होमवर्क इज यू विल फाइंड आउट एंड यू विल सेंड मी मैसेजेस एंड यू हैव टू डू दिस. आज का होमवर्क ये है कि आप फाइंड आउट करेंगे हाउ मेनी लिविंग स्पीशीज आर वी शेयरिंग द प्लैनेट विद. ये 1.4 मिलियन तो पुराना फिगर हो गया. आई वॉन्ट द लेटेस्ट फिगर इन 2020 एज एस्टिमेटेड बाय बायोलॉजिस्ट्स. सो गूगल इट एंड सेंड मी द फिगर्स ऑन माय पर्सनल व्हाट्सएप नंबर. ओके चिल्ड्रन, आई होप यू विल डू द होमवर्क. एंड इन केस इफ देयर इज एनी प्रॉब्लम, कुछ समझ में नहीं आया है, सो पोस्ट योर क्वेरीज टू मी either on the group or on the WhatsApp number. Take care.